हमसे चैलेंज, रुक अभी दिखाते हैं। लेकिन वो देखने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो लाइक करो, और अगर आप अदर कंट्री से हो तो कमेंट करो, और अगर आपने लाइक नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा आप अपने इंडिया से प्यार नहीं करते। इंडिया वालों ने तो अभी तक लाइक कर